ये सब चीज़ें जो है अभी एक ही स्टार्टर भी खोल ली है। देखें मैन पुली इसकी पूरी तरह ख़राब हो गई है। ये बेरिंग भी ख़राब है, ये बेरिंग भी। मोटर बॉडी का देखें क्या हाल हो गया। ये हाल होगा तो गाड़ी में क्यों हरारा नहीं आएगा, इंजन क्यों गर्म नहीं होगा। खैर कस्टमर ने हमें ये नहीं बताया कि गाड़ी हीट हो रही है, बस उसने कहा आवाज़ है। और अभी खोला है तो ये देखें क्या हाल है इसका। खैर हम इसे चेंज करते हैं और लगाएंगे, इंशाल्लाह गाड़ी ठीक होगी। या अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।